चलिए अब देखिए आपका लेसन नंबर 5। बहुत अच्छा चैप्टर है ये और बहुत इजी चैप्टर है। बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है। कहानी सुनने में भी आपको बहुत अच्छा लगेगा और इसमें से क्वेश्चन भी आता है, तो दोनों तरीके से अच्छा है। चैप्टर का नाम भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, द स्नीज, छींक। हाँ, जिसे आप छींकते हैं ये वही छींक है और उसी के ऊपर ये कहानी चल रही है। वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक दिन शाम को, इवान चर्वियाकोव, ये इस व्यक्ति का नाम है जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। नाम क्या है इनका? इवान चर्वियाकोव, अ माइनर ऑफिशियल। ये एक छोटा सा अधिकारी था। वॉज सिटिंग इन द ओपेरा हाउस, वॉज सिटिंग, बैठा था, इन द ओपेरा हाउस। ओपेरा हाउस कहते हैं नाटक घर को। तो जहां नाटक चल रहा था उस नाटक घर में ये श्रीमान जी बैठे हुए थे। वॉचिंग अ फेमस ओपेरा, और कोई प्रसिद्ध नाटक चल रहा था, ये उसको देख रहे थे। एज ही सैट देयर, जब वो वहां बैठे थे, ही फेल्ट एक्सट्रीमली रिलैक्स्ड, ही फेल्ट, इन्होंने महसूस किया, एक्सट्रीमली, बहुत ज्यादा, रिलैक्स्ड, आराम, एंड हैप्पी, और प्रसन्न हुए, यानी यहां बैठे बैठे बड़े खुश हो रहे थे। बट सडनली हिज फेस ग्रीव रिंकल्ड, रिंकल का मतलब क्या होता है? चेहरे पे झुर्रियां पड़ जाना। रिंकल मतलब झुर्रियां होती हैं। बट सडनली, लेकिन अचानक से, हिज फेस, उसके चेहरे पे ग्रीव रिंकल्ड, झुर्रियां बढ़ी। आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम छींकते हैं तो थोड़ा सा जो मुंह ऊपर नीचे होता है उससे चेहरे पे हल्की हल्की जो झुर्रियां बनती हैं, उसके लिए लिखा है रिंकल्ड। हिज आईज रोल्ड, उसकी आंखें ऐसे, छींकते समय हल्की सी आंखें ऊपर नीचे होती हैं तो उसकी आंखें गोल गोल घूमी। एंड ही हेल्ड हिज ब्रीथ, उसने अपनी सांस जोर से भरी। छींकने से पहले एक बार आपको सांस जोर से भरनी ही पड़ेगी। ही टुक ऑफ, टुक ऑफ का मतलब होता है उतारना। टेक ऑफ वर्ड होता है, इसको पास्ट में ले गए तो टुक ऑफ हो गया। तो ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, ग्लास मतलब चश्मा, उसने अपने चश्मे को उतारा। बेंट फॉरवर्ड, आगे की ओर झुका। एंड हाचू, और हाचू करके ही स्नीज्ड, उसने छींक दिया। तो यानी छींकने की जो सारी पोजीशन है वो लिखा है। छींकने से पहले क्या होता है? चेहरे पे झुर्रियां पड़ती हैं, आंखें गोल गोल घूमती हैं, बड़ी जोर से उसने सांस ली और बड़ी जल्दी में अपना चश्मा उतारा कि कहीं छींकने में चश्मा नहीं गिर जाए। थोड़ा आगे की ओर झुका और हांचू करके जबरदस्त छींक दिया। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड, अब छींक दिया तो छींक दिया। तो उसके लिए लिखा है आगे कि स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड। प्रोहिबिट का मतलब होता है मना करना, कि भैया छींकने की किसी से मना तो होती नहीं। टू एनीवन माने किसी से। पीजेंट्स स्नीज, एक किसान छींकता है। एंड चीफ ऑफ पुलिस स्नीज, अगर कोई पुलिस का मुखिया है तो वो भी छींकता है। एंड इवन पॉलिटिशियंस स्नीज, और अगर कोई राजनेता है तो वो भी छींकता है। एवरीवन स्नीजेस, हर कोई छींकता है। नेचुरली चर्वियाकोव डिड नॉट फील एम्ब्रास्ड, और सामान्य तरीके से चर्वियाकोव को कोई शर्मिंदगी भी महसूस नहीं हुई। एम्ब्रास्ड का मतलब शर्मिंदा होना। एट वॉट ही हैड डन, जो उन्होंने किया था। तो छींकना कोई अपराध तो है नहीं, तो इसलिए उसे छींकने पे कोई शर्मिंदगी भी नहीं हुई। ही विप्ड हिज नोज, विप मतलब पहुंचना, उसने अपनी नाक को पहुंचा। विथ हिज हैंडकरचीफ, जिसे आप शॉर्ट में हैंकी कहने लगे हैं, तो उसने अपने हैंडकरचीफ माने रूमाल, रूमाल से अपनी नाक को पहुंचा। एंड ग्लेंस्ड अबाउट हिम, ग्लेंस्ड अबाउट का मतलब चारों ओर नजर फैलाई। पोलाइटली, सज्जनता से। टू मेक श्योर, ये पक्का करने के लिए, दैट ही हैड नॉट डिस्टर्ब्ड एनीवन, कि उसने किसी को छींक कर परेशान नहीं किया। बाई हिज स्नीजिंग, अपनी छींक से। एंड देन ही फेल्ट डीप,
तो जब उसने चारों तरफ देखा तो तब उसे थोड़ी सी शर्म महसूस हुई। ही सॉ, उसने देखा, दैट एन ओल्ड मैन, के एक बूढ़ा आदमी, हु वॉज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ हिम, हु वॉज सिटिंग, जो बैठा था, इन फ्रंट ऑफ हिम, उनके ठीक सामने, वॉज पेनफुली विपिंग हिज बाल्ड स्पॉट। पेनफुली माने कष्टकारी तरीके से, विपिंग मतलब साफ करना, साफ कर रहा था हिज बाल्ड स्पॉट, अपने गंजे स्थान को। यानी उसकी चांद पे एक भी बाल नहीं था, तो वो जब उसने छींका तो उसकी जो छींक थी वो उसके सिर पे गिरी। समझ में आया कि नहीं? तो वो उसको ऐसे करके हल्के से साफ कर रहा था। बाल्ड स्पॉट का मतलब होता है गंजा स्थान। एंड द बैक ऑफ हिज नेक, और वो अपनी पीठ को भी, जो गर्दन पे पीछे थी, उसको भी थोड़ा सा हल्के से रूमाल से साफ कर रहा था। विथ हिज ग्लोब, ग्लोब का मतलब क्या होता है? दस्ताने। तो दस्तानों के लिए दो वर्ड यूज करते हैं, एक ग्लोब यूज करते हैं और एक मिटन यूज करते हैं। दोनों में जो बेसिक डिफरेंस है, ग्लोब में आपको जो फिंगर होंगी वो सेपरेट, अलग अलग उंगलियां दिखाई दे जाएंगी, यानी आपकी उंगलियों के लिए उसमें अलग अलग जगह होगी, सारी उंगलियां उसमें सेपरेट अलग अलग रूम होगा, उसमें रख जाएंगी। और जो मिटन होगा, तो मिटन में केवल आपके अंगूठे के लिए अलग से जगह होगी, बाद बाकी पूरा हाथ आपका एक जगह ही रहेगा। तो वो अपने ग्लोब से अपने जो गंजी जगह थी चांद की, उसको साफ कर रहा था, और पीछे गर्दन को। ही वॉज चर्वियाकॉफ, रिकॉग्नाइज्ड जनरल विजिलॉफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। अब देखिए, यहां थोड़ा सा अर्थ करने के लिए दुविधा होती है, तो उसके लिए समझिए कि ही वॉज जनरल विजिलॉफ, चर्वियाकॉफ तो बीच में नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन लगा है, संबोधन के लिए लिखा है। तो ही वॉज जनरल विजिलॉफ, वो जनरल विजिलॉफ था ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, हाईवे डिपार्टमेंट का कोई अधिकारी था, ऐसा चर्वियाकॉफ ने पहचान लिया। चर्वियाकॉफ रिकॉग्नाइज्ड, रिकॉग्नाइज का मतलब पहचानना। अब उसे लगा कि आई स्निच्ड ऑन हिम, मैंने इस आदमी के ऊपर छींक दिया। थॉट चर्वियाकॉफ, चर्वियाकॉफ ने सोचा, ही इज नॉट माई चीफ, ये मेरा चीफ तो नहीं है, मतलब मेरे डिपार्टमेंट का मुखिया तो नहीं है, बट स्टिल इट इज अवेक बर्ड। लेकिन चर्वियाकॉफ को लगा, लेकिन फिर भी ये भद्दा तो लगता है, तुमने किसी के ऊपर छींक दिया तो ये भद्दा है। आई मस्ट अपोलोगाइज, अपोलोगाइज का मतलब होता है माफी मांगना। तो कहता है कि मुझे माफी मांगनी चाहिए, बेशक ये मेरे सर नहीं है, बेशक मेरा अधिकारी नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे माफी मांगनी चाहिए। चर्वियाकॉफ क्लियर्ड हिज थ्रोट, चर्वियाकॉफ ने अपना गला साफ किया, कुछ भी कहने से पहले इस तरीके से। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, अपने आप को थोड़ा सा आगे बढ़ाया। एंड विस्पर्ड इन द जनरल्स ईयर, और जनरल के कान के पास जाकर के धीमे धीमे फुसफुसाया। आई बेग योर पार्डन, मुझे माफ कर दें, योर एक्सीलेंसी, मेरे मालिक, स्निच्ड ऑन यू, आप पर छींकने के लिए। तो उसने बड़े सज्जनता के भाव से जाकर के माफी मांग ली, और कहता है कि आई एक्सीडेंटली ... तो आई एक्सीडेंटली ऐसा कह के आदमी चुप हो जाता है, तो वो चुप होने का जो भाव है वो ... से व्यक्त किया गया है कि ऐसा दुर्घटनावश हो गया। तो उस आदमी ने भी कह दिया, नेवर माइंड, नेवर माइंड, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन चर्वियाकॉफ फिर बोला, फॉर हेवंस सेक एक्सक्यूज मी, हेवंस सेक भगवान के लिए, सेक मतलब प्राप्ति होती है, लेकिन हेवंस सेक पूरा फ्रेज है, इसका अर्थ होता है भगवान के लिए। एक्सक्यूज मी, मुझे माफ कर दीजिए। आई ... आई डिडंट मीन टू, तो ये ... है, इसका मतलब चुप्पी का जो भाव होता है, हकलाना। तो आई डिडंट मीन टू, इस तरीके से बोला कि मेरा ऐसा उद्देश्य नहीं था, यानी मैं जानबूझकर नहीं छींका। तो वो आदमी फिर कहता है, वो सिट डाउन, बैठ जाइए प्लीज। लेट मी लिसन टू वॉट इज बीइंग सेड, लेट मी लिसन, मुझे सुनने दो, वॉट इज बीइंग सेड, जो कहा जा रहा है, यानी नाटक में जो कहा जा रहा है मुझे वो सुनने दो, और तुम चुप हो जाओ, मैंने तुम्हें माफ कर दिया। चर्वियाकॉफ वाज टेरिबली कंफ्यूज्ड, टेरिबली अत्यधिक रूप से
कंफ्यूज माने दुविधा में, चर्बियाकोव बड़ा दुविधा में था। ही स्माइल्ड इडियोटिकली, उसे लगा यार ये हंसी उड़ाते हुए हंसा है, कहते नहीं कि सामने वाले का उपहास उड़ा गया, इस तरीके से हंस गया, तो उसे कहते हैं इडियोटिकली, कि ये उपहास के रूप में हंसा है। एंड विगन वॉचिंग द ओपेरा अगेन, और दोबारा नाटक देखने लगा। ही लुक्ड एट द स्टेज, उसने स्टेज पर देखा, बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी। तो चर्बियाकोव अपने स्टेज पर देखना शुरू किया, लेकिन उसे प्रसन्नता महसूस नहीं हुई, मन में हल्की सी कहीं शंका रह गई कि इसने माफ किया नहीं। एंजाइटी वॉज बिगिनिंग टू ट्रबल हिम, एंजाइटी मतलब चिंता, वॉज बिगिनिंग शुरू हो गई, टू ट्रबल परेशान करना, हिम उसको, तो चिंता ने उसको परेशान करना शुरू कर दिया। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, जैसे ही अगला इंटरवल हुआ नाटक का, ही अप्रोच्ड जनरल विजलॉफ, वो फिर से जनरल विजलॉफ के पास पहुंच गया। एंड मरमर, और जाके बड़बड़ाया, फिर से कहने लगा, आई स्नीच्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, मेरे मालिक मैंने आप पर छींक दिया। एक्सक्यूज मी, मुझे माफ कर दो। यू सी, आप जानते हो, आई डिडंट मीन डू इट, तो उसने फिर से वही अकलाते हुए, आप जानते हो कि मेरा ऐसा करना उद्देश्य नहीं था, या मैं ऐसा करना नहीं चाहता था। उस आदमी को लगा यार एक बार माफ कर दिया, जो फिर आ गया, तो उसने फिर से ओह इनफ, अब बोला अरे बहुत हो गया, ऑफ दैट, वो सब, आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन, फॉरगॉट माने माफ करना, कि मैं पहले ही माफ कर चुका हूं, अबाउट इट, इसके बारे में। एंड यू कीप ऑन, और तुम लगे हो, मतलब बार बार वही माफी माफी, कीप ऑन एट द सेम थिंग, तुम उसी बात पर बार बार लगे हो। सेड द जनरल, जनरल फिर से बोला, इम्पेशेंसली, इम्पेशेंस का मतलब जो पेशेंस खत्म हो जाए, बेसब्री से, पेशेंस सब्र होता है, धैर्य होता है, तो अब पेशेंस ने बेसब्री से, टिचिंग हिज लोअर लिप, अपने निचले होठ को दबाते हुए बोला, ठीक है मैंने तुम्हें माफ कर दिया, उसी एक ही बात को बार बार क्यों कर रहे हो। लेकिन जैसे ही उसने निचला होठ दबाया, तो ये सिंबल कायगा होता है, थोड़ी सी जो गुस्सा होती है उसका सिंबल होता है निचला होठ दबाना, तो उससे चर्बियाकोव को फिर लगा कि यार माफ तो कर दिया, लेकिन ये निचला होठ दबा रहा है, तो कहीं ना कहीं इसके मन में अभी भी हल्की सी रह गई है ईर्षा। तो चर्बियाकोव फिर क्या कहता है कि ही सेज, ये कहता है कि ही हैज फॉरगॉटन इट, इसने माफ कर दिया है, बट देयर इज मेलाइस इन हिज आइज, लेकिन कहीं ना कहीं द्वेष है, मेलाइस माने द्वेष, घृणा, इन हिज आइज, इसकी आंखों में, लेकिन इसकी आंखों में कहीं ना कहीं द्वेष तो है। थॉट चर्बियाकोव, चर्बियाकोव ने सोचा, ग्लेंसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली, ग्लेंसिंग मतलब देखते हुए, घूरते हुए, एट द जनरल, जनरल की ओर, सस्पिशियसली संदेह से, उसने फिर संदेह भरी नजरों से जनरल को देखा कि पूरा माफ नहीं किया। ही वॉन्ट इवन स्पीक, ये बोलेगा नहीं। चर्बियाकोव को क्या लगा कि ये नहीं बताएगा कि इसके मन में जलन है। आई मस्ट एक्सप्लेन, मुझे वर्णन करना चाहिए, दैट आई डिडंट मीन इट, यानी मुझे बताना चाहिए कि मेरा ऐसा मतलब नहीं था। दैट स्नीजिंग इज अ लॉ ऑफ नेचर, और मुझे यह भी बताना चाहिए कि छींकना तो प्रकृति का नियम है। और एल्स ही माइट थिंक आई वॉज स्पिटिंग, और यह आदमी ऐसा समझ रहा है कि मैंने इस पर थूक दिया। इफ ही डजंट थिंक सो नाउ, इफ ही डजंट थिंक, यदि ये नहीं सोचता, सो ऐसा नाउ अब, कि यदि ये अब ऐसा नहीं सोचता तो ये विल लेटर, बाद में सोचेगा। उसे लगा ऑन रीचिंग होम, इतना सोचते हुए चर्बियाकोव महोदय घर पहुंचे, और ये जो पूरी घटना घटी थी ओपेरा हाउस में, चर्बियाकोव टोल्ड हिज वाइफ, चर्बियाकोव ने अपनी पत्नी को जाके बताई अबाउट द इंसिडेंट, ये घटना। शी वॉज अलार्म्ड, पहले तो बड़ी दुखी हुई, पत्नी को जैसे ही पता लगा कि इसने किसी आदमी पे छींक दिया, किसी अधिकारी पे छींक दिया, एट फर्स्ट, बट व्हेन शी लर्नड दैट बिजलॉफ वाज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, बट व्हेन शी लर्नड, लेकिन जब उसने जाना, दैट बिजलॉफ वाज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, कि ब्रिजलॉफ उसके पति का